वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे सोयाबीन बड़ी की बिरयानी। बिरयानी बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप सोयाबीन। उसे मैंने बॉईल वाटर में 15 मिनट के लिए भिगो दिया था। उसके बाद मैंने इसका सारा पानी निकाल लिया। यहाँ मैंने लिया है 2 कप बासमती कच्चा राइस। उससे ज़्यादा भिगोने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, उसे स्लाइस में कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर, उसे भी कट कर लिया है। 1.5 टेबल स्पून मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। हाफ कप मैंने मटर लिए, फ्रोज़न मटर है। हाफ कप शिमला मिर्च, इसे भी कट कर लिया है। 1.5 टीस्पून सॉल्ट, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल सकते हैं। 1/4 टीस्पून रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, 2 बे लीफ, थोड़ा सा ज़ीरा, 8-10 काली मिर्च, 2 बड़ी इलायची, 5-6 लौंग, थोड़ी सी दालचीनी। मैंने यहाँ पर 3 टीस्पून बिरयानी मसाला लिया है। अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर दें, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने लिया है हरा धनिया, जिसे भी मैंने बारीक काट लिया है। 1/4 कप दूध में मैंने केसर भिगो दिया था। एक मीडियम साइज़ का प्याज, इसे मैंने स्लाइस में कट कर लिया और उसे ब्राउन कर लिया है गार्निशिंग के लिए। थोड़ी सा पुदीना के पत्ते, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। 1 कप मैंने यहाँ लिया है दही। सबसे पहले हम चावल बॉईल करेंगे। उसके लिए मैंने एक भगोनी में पानी ले लिया है। उसमें मैंने ऑयल डाल दिया। ऑयल इसलिए डाला ताकि चावल आपस में चिपकेंगे नहीं। इसमें मैंने नमक डाल दिया। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके इसमें एक बे लीफ डाल दूंगी और थोड़ा सा ज़ीरा, काली मिर्च, थोड़ी सी लौंग, पानी अच्छी तरह से बॉईल हो जाए उसके बाद हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। पानी बॉईल हो गया है, अब हम इसमें चावल डाल देते हैं। चावल को हम 80% ही गलाएंगे, 20% हम इसे दम पे गलाएंगे। देखिए चावल बॉईल हो गया है। हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। हमें इतना ही गलाना था। अब हम फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसका सारा पानी हम निकाल लेते हैं। चावल का पूरा पानी हमने निकाल दिया है। हम इसे ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए और हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। मैंने एक पैन गरम कर लिया है, उसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल गरम हो गया है। अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे मटर और शिमला मिर्च। इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। फ्राई इतना करना है कि इसका कलर चेंज नहीं हो। देखिए मटर और शिमला मिर्च फ्राई हो गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब मैं बचे हुए ऑयल में सोयाबीन डाल दूंगी। इसे भी अच्छी तरह से मैं फ्राई कर लूँगी। सोयाबीन को भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। सोयाबीन निकाल के मैंने थोड़ा सा और ऑयल ऐड करा है। अब इसमें मैं सारे खड़े गरम मसाले डाल देती हूँ। और स्लाइस में कटी हुई प्याज डाल देंगे। प्याज को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देते हैं और इसे भून लेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट भुन चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च। साथ में मैं इसमें डाल दूंगी नमक और रेड चिली पाउडर और बिरयानी मसाला। अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे 1 मिनट के लिए भून लेंगे। 1 मिनट तक हमने इसे भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दही।
और दही को भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। दही भुन चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी फ्राई किए हुए शिमला मिर्च, मटर और सोयाबीन। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हम 2 मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे और इसे दम पे रखेंगे, इसलिए हम थोड़ा सा मसाला इसमें से निकाल लेते हैं। इसी पैन में हम इसे दम पे लगाएंगे, तो हम इसमें से थोड़ा सा छोड़ देते हैं और इस पे हम एक चावल की लेयर लगाएंगे। चावल को अच्छी तरह से हम इसके ऊपर फैला देंगे चारों तरफ। आधे चावल हमने इसमें एक लेयर लगा दिए हैं। अब इस पे डाल दूंगी मैं थोड़ा कटा हुआ पुदीना और हरा धनिया। फ्राइड अनियन, अब बाकी बचा जो हमने मसाला निकाला था, एक लेयर हम उसकी लगा देते हैं। अब बाकी बचे हुए सारे चावल हम इसके ऊपर डाल देंगे। अच्छी तरह से हम चारों तरफ एक लेयर चावल की लगाएंगे। अब इसके ऊपर डाल देंगे कटा हुआ पुदीना, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, फ्राइड अनियन, केसर वाला दूध हम इसके चारों तरफ डालेंगे। इससे कलर और इसका टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे आएंगे। अब हम इसे कवर कर देंगे। अब हम 15 से 20 मिनट के लिए इसे दम पे रखेंगे। अब हमें इसे दम पे पकाना है, इसलिए मैंने तवा रख के उसके ऊपर पैन रख दिया है और इसके हॉल में मैं आटा लगा दूंगी ताकि इसका स्टीम बाहर नहीं निकले। पंद्रह से 20 मिनट हो गए हैं, मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया। अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं। देखिए चावल अच्छी तरह से गल चुका है। देखिए सोयाबीन बड़ी की बिरयानी तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए।